નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાતના હિન્દી વિષયના બ્લુ પ્રિન્ટ આધારિત દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસના મોસ્ટ આઈએમપી પેપરનો સંપૂર્ણ સોલ્યુશનનો અભ્યાસ કરીશું તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ સાતના દરેક વિષયના આઈએમપી પ્રશ્નપત્રના વિડીયો અને પીડીએફ માટેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર આપેલ છે તો તેમનો પણ તમે જરૂરથી અભ્યાસ કરી લેજો તો શરૂઆત કરીએ ધોરણ સાતના હિન્દી વિષયના દ્વિતીય સૂત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસના મોસ્ટ આઈએમપી પેપર સાથે પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર સંક્ષેપ મેં જેમના ગુણ છ નંબરે પહેલી સ્ત્રીને આપને બેટે કે પ્રશંસા કહેશે કે તો તેમનો જવાબ અહીં આપેલ છે नंबर देश की देश के प्रति हमारा क्या फर्ज है नंबर त्रन आप टीवी पर शिक्षा संबंधी कौन कौन से कार्यक्रम देखते हैं વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસ માટે ખાસ ઉપયોગી મોસ્ટ એમ પી બ્લુ પ્રિન્ટ મુજબની અહીં માહિતી તમને આપેલ છે પ્રશ્નપત્રો અસાઇનમેન્ટ બ્રાન્ડિંગ અને ફોન કોલ કરી શકો છો સિત્તેર છેતાલીસ બાવીસ બાવીસ ચોપન એ નંબર ઉપર પ્રશ્ન એક બ નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર સંક્ષિપ્ત મેં દીજે જેમના ગુણ છ નંબરે બેટી કી ક્યાં ક્યાં હે नंबर बे मनुष्य क्या क्या कर सकता है नंबर त्रन आप जीवन में क्या करना चाहते हैं प्रश्न बे नीचे दिए गए पंक्तियों का भावार्थ लिखिए जमना गुण पंक्तियां पहली है तेम भावार्थ जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी चारों ओर मेरा यश फैलेगा चलो बीज काव्य पंक्ति ना भावार्थ मैं पढ़ूंगी लिखूंगी और मेहनत कर आगे बढ़ूंगी मैं आत्मनिर्भर बनूंगी पढ़ लिखकर मैं दुनिया के व्यवहारों को देखूंगी और समझूंगी प्रश्न त्रण दिए गए परिच्छेद का मातृभाषा में अनुवाद करके लिखिए जमना गुण पांच जो ये महाराज तमारा थी विदाई लेने हूँ घरे पहुंचियो મારી માતા કેટલા સમયથી મારી રાહ જોઈ રહી હતી મને જોતાની સાથે જ તેણે મને ગળે વળગી લીધો ત્યારે મને વિચાર આવ્યો કે હું તેને બધું કહી દઉં પણ મારી હિંમત ન થઈ હવે હું તમારી સેવામાં ઉપસ્થિત છું હવે તમે જે ઈચ્છો તે કરી શકો છો પણ હું મળતા પહેલા એક બીજું વસ્તુ માગું છું પ્રશ્ન ચાર નિમ્નલિખિત ઢાંચે પર સે કહાની લીખીએ જેમના ગુણ છ અહીં આપેલું છે जो कहानी ने तुम्हारे आर्तना पूर्ण करनी है जो तुमने ही अपील छे प्रश्न पांच निम्नलिखित लिखित वाक्य में रेखांकित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए जमे गुण 6 नंबर 1 लड़का पढ़ रहा है लड़की पढ़ रही है नंबर 2 हिरन जंगल में दौड़ रहा है हिरनी जंगल में दौड़ रही है नंबर 3 घोड़ी नाच रही है घोड़ा नाच रहा है नंबर 4 मोर खाना खा रहा है खाना खा रही है नंबर नंबर नदी नदी की की ओर ओर जा जा रहा था। नदी की शेर जा रही थी। सेठ मंदिर जा रहे थे। मंदिर जा रही थी प्रश्न जो प्रश्न नंबर निम्नलिखित विशेषण छाटकर वर्ग भेद लिखिए जमना गुण छो नंबर एक यहाँ पेंसिल हिरल की है यह सार्वनामिक विशेषण नंबर बे मीना ने दो केले लिए दो संख्यावाचक विशेषण नंबर त्रन जाहवीं के पास चार किताब है चार संख्यावाचक विशेषण नंबर चार मैंने पंजाबी खाना खाया पंजाबी गुणवाचक विशेषण नंबर पाँच कई लोग गिरनार की परिक्रमा करते हैं कई परिणाम परिमाणवाचक विशेषण नंबर छ दीपावली पर हमने बहुत सारी मिठाई खरीदी थी बहुत परिमाणवाचक विशेषण प्रश्न सात निम्नलिखित वाक्यों में से जिस शब्द से क्रिया के काल का पता चलता है उस शब्द को रेखांकित करके उसका काल बताइए जमुना गुण मैं बाजार जाता हूँ जाता हूँ वर्तमान काल नंबर बे तनिषा कल गांधीनगर गई भूतकाल नंबर तर लड़के शाम को खेलेंगे भविष्य काल नंबर चार पिताजी अखबार पढ़ रहे थे भूतकाल नंबर पाँच अनीता सातवीं कक्षा में पढ़ती थी वर्तमान काल नंबर छः मैं बस में जाया करता था भूतकाल प्रश्न आठ दिए गए काव्य को पढ़कर उनके आधार पर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए जमना गुण पाँच तो जो आपने तुमने प्रश्नों नंबर एक इस काव्य में वृक्ष की क्या विशेषता बताई गई है इस काव्य में वृक्ष की विशेषता दी गई है कि वो कि वृक्ष कभी अपना फल नहीं खाता है नंबर बे सच्चा इंसान कौन है जो इंसान अपने तन मन धन से देश के लिए काम करता है वह सच्चा इंसान है नंबर त्रन फूल शब्द का समानार्थी शब्द लिखे पुष्प नंबर चार नफरत शब्द का विलोम शब्द में से लिखे प्रेम नंबर पाँच इस काव्य का उचित शीर्षक दीजिए सच्चा इंसान प्रश्न नौ नीचे दिए गए शब्दों के आधार पर कोई दो चुटकुलों का निर्माण कीजिए जमना गुण आठ जे चुटकुल आपेलू है पति पत्नी त्यार नंबर बे मरीज ने डॉक्टर प्रश्न दस नीचे दिए गए पत्रक को देखकर प्रश्नों के उत्तर लिखिए गुण साथ। नंबर एक, इस भाव पत्रक में दुनिया का नाम क्या है पंडित दीनदयाल उपभोक्ता भंडार वाजी भाव की सरकार मान्य दुकान नंबर बे भाव पत्रक में सबसे कम भाव किस चीज का है नमक नंबर, नंबर भाव पत्र कौन से दिन का है एक आठ बे हजार नंबर चार अगर आपके परिवार में तीन व्यक्ति है तो कितना गेहूं मिलेगा पैंतालीस किलोग्राम नंबर पाँच प्रति व्यक्ति को कितनी चीनी दी जाती है तीन सौ पचास ग्राम नंबर छः दुकान का लाइसेंस नंबर क्या है बे छ तो नंबर सात मिट्टी के तेल का मूल्य क्या है चौदह पॉइंट पैतरस मूल्य प्रश्न अज्ञात नीचे दिए गए समय सारणी को देकर प्रश्नों के उत्तर गुण नंबर एक समय सारिणी आधार पर बताए कि गृह कार्य कितने समय तक किया जाता है आठ से नौ बजे तक नंबर बे समय सारणी के आधार पर आपको पाठशाला में कितने घंटे रहना पड़ेगा छत्रिस घंटे नंबर तीन आप खेलने कब जाते हैं पत्रिस बजे नंबर चार आप कितने बजे शयन करते हैं दस बजे नंबर पाँच नाश्ता करने का समय क्या है सुबह सात बजे समय सारणी के आधार पर छः बजे कौन सी प्रवृत्ति की जाती है दांत साफ़ करना नित्यक्रम नहाना धोना नंबर छः आपको पूरे दिन में कौन सी प्रवृत्ति सबसे अच्छी लगती है खेलना प्रश्न बा निम्नलिखित विषय में से कोई एक विषय पर पत्र लेखन कीजिए दो में से एक जम्न गुण जीवन में स्वच्छता का महत्व समझाते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए छे बीजो पत्र हम भारत को आदर्श राष्ट्र कैसे बना सकते हैं इस विषय पर अपनी छोटी बहन को पत्र लिखिए વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું બીજા પ્રશ્નપત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે